अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आज जी जैसा कि हमारे पास ये बोस वॉशिंग मशीन की स्पिनर की मोटर है और ये बोस कंपनी की ओरिजिनल मोटर है। और इसका जो प्रॉब्लम है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये जो मोटर है ये हमारी बिल्कुल ऑन ही नहीं हो रही, तो इसको हमें चेक करना है कि ये क्यों नहीं ऑन हो रही। और हम इस वीडियो में आपको बगैर बाइंडिंग किए, बगैर किसी खोले इस मोटर को रिपेयर करके दिखाएंगे कि इस वीडियो में आप टोटल जस्ट आपने करना, आपने कुछ भी नहीं है, दो तारों को आपने शॉर्ट करना है, आपकी मोटर जो है वो चलना शुरू हो जाएगी। और मैं सबसे पहले जो है इस मोटर को ऑन करके चेक करवाता हूँ। और इसकी चेक करने का तरीकाकार क्या है कि इसमें हम मोटर जो हमारी इसकी वाइंडिंग ठीक है या नहीं। सबसे पहले मैं सीरीज लैंप पे इन दो तारों को कनेक्शन देता हूँ। एक बार पे मैंने इसका एक सिरा कनेक्ट कर दिया, दूसरा मैं कैपेसिटर के दूसरी साइड पे कनेक्ट करूँगा। और इसके बाद मोटर हमारी जो है वो नहीं जा रही, लेकिन सीरीज बल्ब जो हमारा वो ऑन हो रहा है। तो आप देख सकते हैं ये अभी मैं इससे लीड्स उतारूँगा और कैपेसिटर के दोनों पॉइंट्स को आपस में शॉर्ट करूँगा। अगर दोनों पॉइंट को आपस में शॉर्ट करने से कैपेसिटर जो है वो हमारा एक पटाखे की आवाज़ देगा, एक स्पार्क की आवाज़ करेगा। अगर वो स्पार्क करता है तो इसका मतलब है हमारी वाइंडिंग की एक तार काम नहीं कर रही। तो हम उस वायर को जो है ना वो चेक करेंगे। तो यहाँ इसने ठीक ठाक स्पार्क किया। अभी मैं इसको खोल लेता हूँ और हम मोटर खोलते हैं। उसके बाद आपको चेक करवाते हैं कि इसका कौन सा पॉइंट जो है वो डैमेज है। सबसे पहले इस मोटर के जो है वो कनेक्शन हम चेक करेंगे, और कनेक्शन चेक करने के लिए हम इसकी जो बैक साइड के फ़ैन है उसको खोलेंगे। बाज़ दफ़ा वो फ़ैन के सामने जो वो सुराख होते हैं उसमें से हमें वो पॉइंट नज़र आ जाता है सामने, जैसा कि इस मोटर का है। तो मैं आपको वो यहीं से चेक करवा के दिखाऊंगा। हम इसके बैक साइड पे लगे हुए पंखे को पहले जो है ना वो खोल लेते हैं। बैक फ़ैन को इस तरह हमने इससे उतार लेना है। पीछे आप देख सकते हैं इसके बहुत सारे खुले खुले गैप हैं, और वाइंडिंग के अंदर आपको एक थ्रिस्टर लगा नज़र आएगा। यहाँ से ये कोने पे ये वाला एक थ्रिस्टर लगा हुआ है। तो ये जो है फ्यूज़ लगा हुआ है। आप यहीं से हमने इसके ऊपर से लगी डोरियों को काट देना है और इस फ्यूज़ को बाहर करना है। और यहीं से बाहर करके हम इस फ्यूज़ को, जो इसकी दो टांगे हैं वो हम काट देंगे। मैं इसके ऊपर से डोरी को काट लेता हूँ, और काटने के बाद इस फ्यूज़ को बाहर निकालूंगा। और फिर आपको चेक करवाते हैं कि इसको हम ट्रैक कैसे करेंगे। डोरी जो हमारी काट गई है, ये फ्यूज़ या थ्रिस्टर आप जो भी इसको कह सकते हैं, ये हम बाहर में यहीं से बाहर आ गए। इसके ऊपर से कवर उतार देंगे और इसको हम काट देंगे। इसकी जो इसके अंदर दो तारें लगी हुई हैं इनको हम इसकी जड़ से बिल्कुल काट देंगे। और उन तारों को फिर आपस में हमने जोड़ देना है। मैं इसकी तारों को पहले जो है यहाँ पे काट देता हूँ। यहाँ हम कटर की मदद से इसकी तारों को इस तरह काटेंगे ताकि हमारे लिए इतनी तार बाकी हो कि हम उसको आपस में जॉइंट कर सकें। मैंने इसके बिल्कुल इसके साथ से रख के तारें काटी हैं, और तारों के ये जो दो पॉइंट थे यहीं से मैंने इनको आपस में शार्ट कर देना है। और शार्ट करके इसके बाद मैं आपको मोटर चला के चेक करवाता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं ये दो इसके पॉइंट हैं, ये दो तारें हैं, इसको आपने आपस में शार्ट करनी है। तो यहाँ पे मैं नोज़ प्लास की मदद से इनको आपस में जो है वो टच कर लेता हूँ। और उसके बाद जो है इसके ऊपर सोल्डिंग की मदद से इसको टायर भिगा देते हैं।
तो नोज़ प्लस से हमने सितारें अटैच कर दी हैं। अभी हम दोबारा इसके साथ कैपेसिटर अटैच करते हैं और आपको चला के चेक करवाते हैं। कनेक्शन जो है हमारे वो हो चुके हैं। मैं अभी सबसे पहले इसको सीरीज़ में लगा के चेक करता हूँ। ये आप देख सकते हैं सीरीज़ में चल रही है और हमारी जो मोटर की स्पीड है वो भी सीरीज़ में इसलिए स्लो है।